નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન માં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 9 વિષય હિન્દી નો પાઠ 11 ના સાધ્ય સોલ્યુશન વિશેની ચર્ચા કરીશું જો ચેનલ માં નવા હોય તો ચેનલને ને સબસ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન 1 નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો એક એક વાક્યનો ઉત્તર દીજીએ પહેલો લેખક કો ગ્વાલિયર કે जाना पड़ा लेखक को एक डॉक्टर से मिलने के लिए ग्वालियर के पास जाना पड़ा लेखक के न कहने पर भी ऑटो वाले ने उनका इंतजार क्यों करने लगे? लेखक के न कहने पर भी ऑटो वाले उनका इंतजार करने लगे क्योंकि वह उन्हें होटल तक ही पहुंचाना चाहता था त्रिजु, लड़की ने मोहन से घिघियाते हुए क्या कहा लड़की ने धीघियाते होते मोहन से कहा मुझे बचा लो मोहन लड़की से विवाह करने को तैयार हो गया लड़की सुंदर और परिचित थी शादी न करे तो उसकी जिंदगी खतरे में पड़ने की संभावना थी इसलिए मोहन ने उसे विवाह करने के लिए तैयार हो गया पांचवा थानेदार की क्या विशेषता थी थानेदार की यह विशेषता थी कि वह कभी भी उसकी कविताएं मान्य संवेदना से भरी

જોવા મળશે અને કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્ય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાળા સ્વાધ્યાય પોથીના સોલ્યુશનો જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા છઠ્ઠું મોહનને જ્યાદા પૈસે લેને છે ક્યો ઇન્કાર કર્યા મોહનને જ્યાદા પૈસે લેને છે ઇન્કાર કર્યા ક્યોંકિ લેખક દંપતી સે મિલા પ્રેમ મુશ્કેલીએ પૈસો સે બઢકર થા પ્રશ્ન બે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે દો તીન વાક્યમાં ઉત્તર लिखिये पहलो लेखक ने ऑटो वाले की बात को स्वीकृति क्यों दी लेखक ने ऑटो वाले की जीत और आवाज में एक प्रकार का आकर्षण महसूस किया उससे प्रभावित होकर उन्होंने उसके बैठने की स्वीकृति दी बीजू मोहन की पारिवारिक स्थिति क्या थी मोहन का घर आगरा में था माँ बाप के गुजर जाने के आर बाद भाई से उनकी परवरिश की थी बड़ा भाई वकील था और शादीशुदा था मोहन बीए पास करने के बाद नौकरी खोज रहा था त्रीजो लड़की किस बात के लिए तैयार नहीं थी क्यों लड़की के माँ बाप उसे एक अधेड़ के हाथ बेच रहे थे लड़की उस खुसट के साथ जाने को तैयार नहीं थी क्योंकि इससे उसकी जिंदगी बर्बाद होने की संभावना थी चौथो लेखक मोहन को बहुत बड़ा क्यों मान बताते है? बड़े बड़े लोग नारी हित की बातें करते हैं पर उन्हें व्यवहार में नहीं लाते इसके बदले मोहन ने एक लड़की को पत्नी बनाकर उसे से बचा लिया इसी मानवतापूर्ण साहस के कारण लेखक उसे बड़ा बताते हैं प्रश्न त्रन सविस्तर से उत्तर दीजिए लेखक यात्रा से क्यों डरते थे लेखक यात्रा प्रिय थे यात्रा पर निकलते समय वे सोचते थे कि रास्ते में न जाने कैसे कैसे लोग मिलेंगे नए शहर के लोग कैसा व्यवहार होगा सबसे अधिक परेशानी उन्हें ऑटो वाले के बारे में सोचकर होती थी नए शहर में ऑटो वाले मनमाना किराया मांगेंगे उन्हीं कारण लेखक से यात्रा पे डरते थे बीजो मौन का चरित्र चित्रण कीजिए वीडियो पोज करो लेखक के साथ मोहन ने अपमानजनक कैसे जताया प्रश्न चार निम्नलिखित विधान किसने किससे और क्यों इससे विवाह करना प्रतिकल ही होगा और मानवीय भी यह विधान मोहन ने थानेदार से कहा क्योंकि लड़की सुंदर और परिचित थी बीजू भाई हर क्षेत्र में कोई न कोई मसीहा दिखाई पड़ती है, है। यह विधान लेखक ने मोहन से कहा है क्योंकि थानेदार ने लड़की की शादी कराने में मदद की थी मुझे इतना पराया न कीजिए बाबूजी। यह विधान मोहन ने बाबूजी से कहा क्योंकि वे मोहन को आदर कर परिश्रमित दे रहे थे पांचवा सही शब्द चुनकर योग्य उत्तर दीजिए पहलो आटे वाले ने लेखक को नई जगह पर पहुंचाने दिया क्योंकि आटे वाले लेखक को नई जगह पर पहुंचा दिया क्योंकि डॉक्टर ने क्लिनिक की जगह बदल दी थी बात करते हुए मोहन रुक गया और चुप्पी से छा गए क्यों तो जवाब अवश्य बात करते हुए मोहन रुक गया क्योंकि चुप्पी से छा गई थी क्योंकि कोई अवांछित घटना घटी थी तीजो लेखक को मोहन की बात कहानी कथा सुन रहे हो ऐसी लगी क्योंकि लेखक सोचने लगे थे कि क्योंकि ऐसा सहज व्यवहार कर सकता है चौथो मोहन ने ज्यादा पैसे लेने से इनकार कर दिया क्योंकि मोहन चाहता था कि उसे इतना पराया न समझा जाए प्रश्न निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलू पाला पड़ना संबंध जुड़ना वाक्य बनचे मुझे पता नहीं था कि तुम जैसे लोगों मेरा पाला पड़ेगा बीजो असमझन में पड़ना उलझन में पड़ जाना वाक्य बनचे आप कहाँ इलाज कराएंगे? ऐसा पूछने पर पिताजी असहज पड़ गए त्रीजो दामन थाम लेना आश्रय लेना बड़े भाई का दामन थाम कर वह शहर में रहने लगा प्रश्न सात निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द दीजिए पहलो वांछित तो जवाब आवशे सी अवांछित बीजो परिचित तो जवाब आवशे बी अपरिचित तीजो समस्या जवाब आवशे ए समाधान चौथो मसीहा तो जवाब आवशे बी शैतान पांचवो प्रीति तो जवाब आफरत संतोष, तो जवाब आसतोष सातमो शोषण तो जवाब ए पोषण थेक यू